बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम अल्लाक तो आज हम आपको देने जा रहे हैं देगी स्टाइल नरगिसी कोफ्ते बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है अक्सर लोग शिकायत करते कि उनके कोफ्ते टूट जाते हैं पकाने के दौरान तो इन ताला ये हमारे तरीक़े को आप फॉलो करें तो आपके जो नरगिसी कोफ्ते कभी भी नहीं टूटेंगे बिल्कुल ये आपके सामने इसकी लुक तो इन वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको इसकी मुकम्मल समझ आ सके और साथ ही हमारा चैनल अपना पेशावर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और यारों और दोस्तों और फ़ैमिली में ज़रूर शेयर करें तो चलिए बढ़ते रेसिपी की तरफ बस्मर मरहीम तो सबसे पहले जो इसका कीमह बनाना होता है कीमह हम कुछ इस तरह से बनाएंगे कि हम गोश्त लेंगे जिस तरह ये आपको नज़र आ रहा है तो गोश का हम कीमा निकालेंगे तो दो दफ़ा हम इस कीमा को हम दो दफ़ा ग्रैंड करेंगे और दो दफ़ा ग्रैंड करने के बाद ये दो किलो कीमा है और दो किलो कीमा में तकरीबन कोई दो सौ ग्राम या दो सौ पचास ग्राम आपने चर्बी डालना है जिस तरह आपको ये नज़र आ रहा है तो दो किलो कीमा में 200 ग्राम चर्बी डालना है और साथ ही हमने इसके ऊपर नमक डाला है दो टेबल स्पून और एक टेबल स्पून से थोड़ा सा कम हमने इसमें आधा टेबल स्पून हमने इसमें इस मीठा सोडा डाला है आप एक टेबल स्पून भी डाल सकते हैं मीठा सोडा और इसको हम दोबारा से ग्रेंड करेंगे और हर दफ़ा ग्रैंड करने के बाद ग्रैंड करने से पहले आतों को घी से चकना करेंगे जिस तरह आपको नज़र आ रहा है तो दो किलो जो खालिज कीमत है उसमें हमने 200 ग्राम चर्बी डाली है और हाथों को घी से चकना करके हम इसे दोबारा करेंगे तो दो दफ़ा हमने ग्रैंड किया है अभी हम इसमें डालेंगे आधा किलो हमने इसमें प्याज डाल दिया है ये खुश्क कटा हुआ प्याज था इसका पानी निकाला हुआ ये मिलता है नहीं तो छाप और अगर आपके घर में होता है तो उससे आप छाप करें और ये ज़ीरा और धनिया पाउडर था तकरीबन दो टेबलस्पून ये मिलाना है दो किलो में तो दो दफ़ा दो कीमा हमने पहले ग्राइंड किया था सादा कीमा फिर चर्बी जो हमने मिलाई थी दो दफ़ा हमने फिर ग्राइंड किया है और पाँच दफ़ा ये प्याज़ हमने मिलाया तो पाँचवीं दफ़ा ये अभी फिर हमने ग्रैंड किया टोटल तकरीबन छः से सात दफ़ा हम इसे ग्रैंड करेंगे छः से सात दफ़ा कम अज़ कम तो जितना ज़्यादा ग्रैंड करेंगे उतने ही हमारे जो कोफ्ते वो इन टूटेंगे बिल्कुल नहीं तो ये याद रखिएगा अच्छा कोफ्तों बनाने के लिए ये पानी लिया गया और पानी में एक अंडा मिक्स किया गया है एक कप पानी में एक अंडा और इस तरीके से इसके पीस लेंगे छोटे छोटे कीमे के इस तरह लेंगे और जो बॉयल किया हुआ अंडा है इस तरीके से इसके अंदर रखेंगे और हाथों की मदद से इस तरह दबाएंगे ताकि अंदर तक ये अंडे के साथ ये जो कीमे टच हो जाए अंदर खाली ना रह जाए तो ये जो अंडा और पानी का जो मिक्सचर है ये ऊपर थोड़ा सा डालेंगे और ये हमारा नर कोफ्ता अंडा तैयार एक दफ़ा फिर से आप देख लीजिएगा तो तकरीबन अगर एक किलो आपके पास कीमा है नर कोफ्तों का तो इस किस्म के तकरीबन 10 से 11 दस कोफ्ते बन जाते हैं एक किलो कीमे से तो नरकसी कोफ्तों के लिए जब भी आपने कीमा बनाना हो तो जो तरीका हमने बताया कम से कम छः सात दफ़ा उसको ग्रहण करना ज़रूरी होता है जितना बारीक कीमा होगा तो उतना ही कोफ्ते हमारे टूटेंगे बिल्कुल नहीं तो दो किलो कीमा में हमने आधा किलो प्याज़ शामिल किया था और 200 ग्राम हमने चर्बी शामिल की थी तो कोफ्ते सब तैयार हो गए अभी हमने कुकिंग ऑयल डाला है ये अभी हम तीन देख टोटल तीन देख कोफ्ते तीन देगों के लिए हमने एक साथ ये कुकिंग ऑयल डाला ये लाल मिर्च पाउडर है एक किलो के लिए आप एक टीस्पून डाल सकते हैं एक किलो कोफ्ते के लिए ये हल्दी पाउडर है तो एक किलो कोफ्ते अगर आप घर में बनाना चाह रहे हैं तो उसके लिए एक कप कुकिंग ऑयल में एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून हल्दी अच्छा यहाँ पे ये गर्म पानी डाला गया है ये तीन देगों का जो तेल है तीन दीगों के लिए एक साथ बना रहे फिर इसको अलहदा करेंगे तीन देगों में तकसीम करेंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगर आप एक किलो घर में बनाना चाह रहे तो इनशाला उसका उसकी जो इंग्रेडिएंट है जो अज़ाएँ हैं वो हम मुकम्मल आपको समझा देंगे तो साथ ही साथ भी हम आपको बताता चलते हैं कि अगर एक किलो आप घर में बनाना चाह रहे हैं तो एक किलो से दस से ग्यारह कोफ्ते बनेंगे और एक कप आप कुकिंग ऑयल लेंगे उसमें एक टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टी स्पून आपने उसमें डालना है हल्दी हल्दी को आधा टी स्पून आधा टी स्पून हल्दी और एक टी स्पून कुकिंग ऑयल और डेढ़ से दो कप उसमें पानी डालना है और जैसे ही वो गर्म होता है तो उसमें हम साथ ही ये कोफ्ते डालेंगे और ये याद रखिएगा कि चम्मच आपने इसमें बिल्कुल भी नहीं चलाना इसको अगर आपने मिक्स करना हो तो जो बर्तन हो उसको हाथों से आपने लाना है हाथों से बर्तन को हिला के इस तरीके से आपने इस कोफ्तों को मिक्स करना है तो ये एक एक करके सारे कोफ्ते इसमें डाले जा रहे हैं ये तकरीबन एक सौ के लगभग कोफ्ते एक एक देग में डाले जा रहे हैं एक सौ के लगभग कोफ्ते तरीके से आपको नज़र आ रहा है कि हमने बर्तन को इस तरह लाना ये तो बड़ी देगी लेकिन घर में अगर आप एक किलो या दो किलो बनाना चाह रहे तो उसको लाना बिल्कुल आसान ईजी होता है चम्मच आपने इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना तो ये इसे इस तकरीबन कम से कम 10 से 15 मिनट तक इस में हम पकाने के बाद इसमें हमने डाल लिया है टमाटर पेस्ट तो घर में एक किलो के लिए आप तकरीबन दो से तीन अदक टमाटर बड़े साइज़ के उसका पेस्ट बना के इसमें डाल लीजिएगा और टमाटर पेस्ट को भी हम तकरीबन मज़ीद दस से पंद्रह मिनट इसमें पकाएंगे और इसी तरीके से आतों की मदद मतलब से मिक्स करेंगे जिस तरीके से आपको ये नज़र आ रहा है तो टमाटर पेस्ट को भी दस से पंद्रह मिनट पकाने के बाद इसमें हमने डालना है दही तो आप 150 ग्राम दही डाल सकते हैं एक किलो कोफ़्तों में तकरीबन एक कप से थोड़ा सा कम दही आप डाल सकते हैं तो इसे हमने पकाना है मज़ीद पंद्रह मिनट तक तो पंद्रह से बीस मिनट बाद आपको नज़र आ रहा है कि टमाटर भी इसमें अच्छी तरह से पक गया और दही भी पक गया है तो अभी इसको उतारेंगे क्योंकि तीन देग तीनों को हमने पकाना है तो इसको उतार के हम साइड पे रखेंगे जब तीनों इसी तरीके से तैयार हो जाए तो ये तैयार होकर हमने सैड पे रखे थे अभी दोबारा हमने ये देग चढ़ा लिया घर पे आप डायरेक्ट बना सकते हैं तो इस स्टेज पे आप पानी चिक कर लीजिएगा अगर पानी कम हो तो गर्म पानी आप इसमें ऐड कर सकते हैं तो घर में एक किलो के लिए पहले एक कप कुकिंग ऑयल उसमें डेढ़ कप पानी डाला गया था और एक कप आप स्टेज पे पानी डाल सकते हैं एक से डेढ़ कप तो यहाँ पे ये कोरमा मसाला है इसके दो पैकेट डालेगी ये कोरमे मसाले के और ये अदरक पाउडर है इसके भी दो पैकेट पचास पचास ग्राम के ये दो दो पैकेट है टोटल सौ ग्राम घर में आप एक किलो के लिए ये दोनों चीज़ें तकरीबन एक एक टीस्पून एक एक चाय वाली चम्मच एक किलो के लिए आप डाल सकते सिर्फ एक चाय वाली चम्मच तो और ये ज़ीरा पाउडर और जीरा कुटा हुआ ज़ीरा और कुटा हुआ धनिया मिक्स तकरीबन छः सात आठ चम्मच ये डाल सकते तो आप भी एक किलो के लिए आधा आधा डाल सकते और ये खुश प्याज़ डाला गया आधा किलो खुश प्याज ड्राई प्याज जो आम मिलता है तो ये आधा किलो डाला गया है और ये यहाँ पे हम हरी मिर्चें इस तरह पूरी हरी मिर्चें और जूलियन साज में ये अदरक थे और कुछ लेमन इस तरह स्लाइसेस में छोटे छोटे बारी काटे गए थे ये ऊपर से डाला गया और इन सब चीज़ों को इस तरह हाथों तो की मदद से हमने इस बर्तन को मिक्स करना है चम्मच को हमने बिल्कुल भी नहीं चलाना तो घर में अगर अगर आप एक किलो बनाना चाह रहे तो जो ये ड्राई प्याज है ये तकरीबन आप इसमें डेढ़ टेबल स्पून डाल सकते दो टेबल स्पून या डेढ़ टेबल स्पून क्योंकि जो कोफ़्तों उसमें भी कीमा होता है और प्याज़ होता है कोफ्तों में भी प्याज़ होता है तो ये सिर्फ टेस्ट डालने के लिए ये टेस्ट देने के लिए ये जो ड्राई प्याज है ये डालना होता है तो इस तरीके से जो बर्तन है हम इसको हिलाएंगे और इसे हम तकरीबन 15 से 20 मिनट हम इसे पकाना है हाँ। और ये तकरीबन 20 मिनट हो गए तो इसे मीडियम आंच पे आपने पकाना है तो इसे अब हम रखेंगे दम पर आ, तो 15 से 20 मिनट बाद आप घर में चूल्हे पे बिल्कुल चूल्हे को ऐसा कर लीजिएगा जिस तरह चावलों को दम पे लगाते हैं तो आप मज़ीद उसे 10 मिनट दम पे लगा सकते हैं। और कोफ्ते इंशाल्लाह फिर होंगे तैयार तो ये तकरीबन कोफ्ते हमारे माशाल्लाह से रेडी है से अब हम 15 से 20 मिनट कम से कम दम पे लगाएंगे कवर करके तो ये 30 मिनट इसको हो चुके है तीस मिनट आधा घंटा हो चुका है तो ये माशाल्लाह से फाइनल लुक है हमारे कोफ्तों की तो आप बनाइए हमारे तरीके से इंशाल्लाह आपके भी नरगिसी कोफ्ते बिल्कुल नहीं टूटेंगे तो ये अभी आपको काट के भी दिखाते हैं तो ये माशाल्लाह से आपको नज़र आ गया कि ये इस तरीके से कोफ्ते बनाएंगे बिल्कुल नहीं टूटेंगे जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करें शुक्रिया अल्लाह हाफिज़